गाइस तो ये Audi Q7 है हमारे पास। इसमें सस्पेंशन का साउंड आ रहा था, इसमें हमने चेक किया तो ये अपर आर्म है ना, ये इसके बूस है ना पूरे लूज़ हो गए और ये घूम रहे हैं हाथ से ही। देखो ये देखो, इसकी वजह से खड़र पड़र बहुत साउंड कर रहा था। अपर आर्म की वजह से पूरा सस्पेंशन बाहर निकालना पड़ा है, बाकी सभी ठीक है, इसके वजह से साउंड था ज़्यादा। अभी चेंज करेंगे इसको हम।